क्या आपको भी मोमोज पसंद है? लेकिन मार्केट में मिलने वाले अनहेल्दी मोमोज आप अपनी हेल्दी डाइट पे तो नहीं खा सकते। तो मैंने सोचा मोमोज क्यों ना एक नए स्टाइल में ट्राई करूं, और उस नए स्टाइल को मैंने नाम दिया गोभी के मोमोज। सही बताऊं तो मेरे को गोभी बिल्कुल नहीं पसंद है, लेकिन घर पे गोभी रखी हुई थी और मोमोज खाने का भी मन था, तो मैंने सोचा एक नए स्टाइल में ट्राई कर ही लिया जाए। अच्छा, ये मार्केट स्टाइल मोमोज इसलिए है क्योंकि हम इसकी फीलिंग में कोई चेंजेस नहीं कर रहे हैं। हम सिर्फ इसकी आउटर लेयर को ही नए तरीके से डिफाइन कर रहे हैं। कायदे से आपको 20 से 25 मिनट ही इसे बनाने में लगेंगे। इसका टेस्ट तो इतना अच्छा है कि आपको फील ही नहीं होगा कि आप गोभी की बनी हुई कोई आइटम खा रहे हैं। That's it for day 28. Save this video for later and share with your friends.